इस्लाम जो तहजीब इंसान को सिखाता है उसके कवायद में से कायदा ये भी है कि वह अपने हर काम की इब्तिदा खुदा के नाम से करे। इस कायदे की पाबंदी अगर शुऊर और खुलूस के साथ की जाए तो इससे लाज़िमन 3 फायदे हासिल होंगे। एक ये कि आदमी बहुत से बुरे कामों से बच जाएगा। इस्लाम जो तहजीब इंसान को सिखाता है उसके कवायद में से कायदा ये भी है कि वह अपने हर काम की इब्तिदा खुदा के नाम से करे। इस कायदे की पाबंदी अगर शुऊर और खुलूस के साथ की जाए तो इससे लाज़िमन 3 फायदे हासिल होंगे। एक ये कि आदमी बहुत से बुरे कामों से बच जाएगा।